हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल सिंपल होम टिप्स। फ्रेंड्स, सीजन चेंज होते ही कफ, कोल्ड, थ्रोट इन्फेक्शन की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है। खासकर जैसे ही सर्दी का सीजन शुरू हुआ नहीं कि थ्रोट इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो जाती है और ऐसे में हमें गले में खराश की समस्या हो जाती है, गले में खिचखिच होती है और कुछ भी खाने पीने का मन नहीं करता है। ऐसा लगता है कि जैसे गले के आसपास जख्म हो गया है, गले के अंदर टॉन्सिल बढ़ गया है और मन एकदम बेचैन हो जाता है। और अगर ऐसी स्थिति में हम एंटीबायोटिक्स वगैरह का सेवन करते हैं तो जिसका साइड इफेक्ट्स बहुत ही ज़्यादा होता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान सा घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत ही असरदार है। इसको बनाना काफ़ी आसान है और इसमें सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी जो कि हमारे किचन में ही अवेलेबल होता है। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा बातें ना करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं और हम दिखाते हैं कि इस नुस्खे को कैसे बनाना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए गैस पर मैंने एक पैन रख लिया है और अब इसमें मैं 1 गिलास पानी डाल दूंगी। इस पानी में अब 1 टीस्पून यानी 1 छोटे चम्मच से भी थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर मैंने डाल दिया है। यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। आप पाउडर की जगह कच्ची हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो और ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। सर्दियों के मौसम में कच्ची हल्दी आसानी से मिल जाती है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास अवेलेबल है तो ज़्यादा बेहतर है। इस पानी को अब आपको 5 मिनट तक बॉईल करना है। फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं कि हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं। इसमें इन्फेक्शन से लड़ने के गुण भी पाए जाते हैं। तो अगर आप हल्दी का इस्तेमाल करते हैं तो आपके थ्रोट में जो भी इन्फेक्शन है, जो भी खराश हो रही है, उसमें इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अब 5 मिनट हो गए हैं और ये पानी अच्छी तरह से बॉईल हो गया है और इसमें हल्दी का अर्क अच्छी तरह से घुल गया है। तो अब इसको छान लेते हैं। यह पानी अभी बहुत ज़्यादा गर्म है। जब थोड़ा ठंडा हो जाए यानी गुनगुना रह जाए तब इसमें 10 बूंद नींबू का रस यानी लेमन जूस डाल देना है। नींबू और हल्दी दोनों में ही एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं तो ये दोनों ही हमारे थ्रोट के इन्फेक्शन में काफ़ी इफेक्टिव होगा। आपके चेस्ट में किसी भी तरह का कंजेशन है या फिर बलगम जम गया है, ये सभी में काफ़ी ज़्यादा कारगर होगा। फ्रेंड्स, आइए अब मैं बताती हूँ कि इस रेमेडी को कितनी बार लेना है और कितनी क्वांटिटी में लेना है। तो अभी मैंने हाफ ग्लास सॉल्यूशन बनाया है तो इस सॉल्यूशन को आप 3 बार ले सकते हैं, यानी हाफ ग्लास आप 2 से 3 बार ले सकते हैं और आप 2 से 3 दिन इसको लीजिए। आपके गले में जितनी भी प्रॉब्लम है, जितना भी इन्फेक्शन है, जितने भी जख्म टाइप का आपको महसूस हो रहा है, ये सारी चीज़ें बिल्कुल रिकवर हो जाएगी और आपको बहुत राहत महसूस होगी। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को आप अपनाइए और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। ऐसी ही यूजफुल वीडियो लेकर मैं आती रहती हूँ। तो अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। इससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय।